दोस्तों ये डेनिन का स्टेबलाइजर है। देखिए इसको मैंने ओपन करके रखा है। देखिए यहाँ पे जो प्रॉब्लम आ रहा है, ये देखिए सप्लाई देता हूँ मैं यहाँ पे, तो देख सकते हो आवाज़ आप लोग सुन सकते हो। यहाँ पे स्टेबलाइजर जो है ऑन हो नहीं पा रहा है यहाँ पे, और जो कटक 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 का आवाज़ आ रहा है यहाँ पे। तो बहुत ही सिंपल सा प्रॉब्लम है यहाँ पे। देखिए ये स्टेबलाइजर जो है ऑन हो नहीं पा रहा है यहाँ पे, और क्रैक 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 साउंड आ रहा है यहाँ पे। यानी कि अगर हम लोग इलेक्ट्रॉनिक भाषा में कहेंगे तो ये रिले पर स्विचिंग का साउंड है। तो यहाँ पे देखिए इसको ओपन करके रखा हुआ मैंने। तो देखिए पीसीबी लगा हुआ है यहाँ पे, तो ये पीसीबी को निकालेंगे। तो देख सकते हो यहाँ पे ये जो रिले लगा हुआ है, ये रिले जो है शॉर्ट हो चुका है। यहाँ पे देखिए पूरा काला पड़ चुका है। तो ये रिले जो है ख़राब हो चुका है, इसको चेंज करना है। बहुत ही सिंपल सा तरीका है। देखिए अगर इस तरह का स्टेबलाइजर आप भी यूज़ करते हो और कभी जो है इस तरह का अगर आवाज़ कर रहा है, सप्लाई को जो है ले नहीं पा रहा है, और ये जो स्विचिंग का साउंड कर रहा है, तो यहाँ आपको समझ जाना चाहिए कहीं पे जो है लूज़ कनेक्शन है, या तो सप्लाई जो है भरपूर नहीं मिल रहा है, या तो रिले जो है आपका ख़राब हो चुका है यहाँ पे। तो देखिए ये रिले को हम लोग चेंज करेंगे। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे रिले जो है हमने लगा दिया है। ये रिले जो है जला हुआ था, तो अभी देखिए यहाँ पे दूसरा रिले हमने लगा दिया है। तो यहाँ पे देखिए सप्लाई देंगे हम लोग, आउटपुट को भी चेक करेंगे। तो ये स्विच हमने दे दिया है, और स्टेबलाइजर जो है देखिए साउंड जो है स्टेबल हो चुका है, और रिले जो है यहाँ पे सॉरी स्टेबलाइजर जो है ऑन हो चुका है। यहाँ पे हम लोग जो है आउटपुट को चेक करेंगे एक बार। तो ये बल्ब हमने यहाँ पे कनेक्ट कर दिया है। तो देखिए बल्ब जो है ग्लो करने लगा है, आउटपुट देने लगा है, और बहुत ही सिंपल तरीके से जो है इसको जो है हमने जो है रिपेयर कर दिया है। तो दोस्तों इस तरह का अगर स्टेबलाइजर आप भी यूज़ करते हो, और इस तरह का कोई भी अगर साउंड कर रहा है कभी, तो आप समझ जाना चाहिए आपका जो है रिले ख़राब हो चुका है, या तो कनेक्शन में लूज़ है, या तो कहीं पे जो है फ्लक्चुएशन हो रहा है। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर जरूर, और चैनल में नहीं हो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और अगर रिले आपको जो है ऑनलाइन में अगर लेना है, अच्छा रिले आपको अगर चाहिए ऑनलाइन में आपको परचेस करना है, तो लिंक जो है मेरा डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। आप वहाँ से जा कर के जो है ऑनलाइन मंगा सकते हो रिले। बहुत ही अच्छा प्राइस में आपको अच्छी क्वालिटी का रिले जो है आपको मिल जाएगा। धन्यवाद।